मुझे पूरा यकीन है ये बात तुम्हें आज तक किसी ने नहीं बताई होगी। सीखते समय आंखें अपने आप बंद क्यों हो जाती है, अभी बताता हूँ। तो देखो, हमारी नाक के बाल चौकीदार की तरह धूल कचरे को अंदर आने से रोकते हैं। जब कोई कचरा अंदर चला जाता है तो नाक की नसों में गुदगुदी होने लगती है। ये गुदगुदी एक अलार्म की तरह हमारे दिमाग को तुरंत मैसेज भेज देती है। मैसेज मिलते ही दिमाग एक्टिव होकर मांसपेशियों को कचरा बाहर निकालने का हुक्म देता है। ठीक उसी समय दिमाग हमारी आंखों को भी तुरंत बंद होने का आदेश देता है। आंखें इसीलिए बंद होती है ताकि नाक से निकलने वाले कीटाणु उड़कर आंखों में ना जाए। तो इसीलिए चीखते टाइम हमारे आंख बंद हो जाता है। और मैंने तो पहले ही बोला था कि